मनमोहन को नहीं तेजिला राजनीति अर्थनीतिर बिंधाणी को अपमान करिसेंती मोदी राज्य राहुल मोदी को कले टार्गेट अर्थनैतिक संस्कार जनक पूर्वतन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह शनिवार निगम बोध घाटे राष्ट्रीय सम्मान सहित अंतिम संस्कार करा जायथिला। तेबे तांको अंतिम संस्कार स्थल और स्मारकी स्थल को नहीं राजनीति जोर धरिछि। पूर्वतन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह अंतिम संस्कार निगम बोध घाटे करी केंद्र सरकार तांको अपमानित करिसेंती बोली लोकसभा विरोधी दल नेता राहुल गांधी अभियोग करिसेंती। कांग्रेस नेता राहुल गांधी कहिसेंती भारत माता महान पुत्र तथा सिख संप्रदायर प्रथम प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह अंतिम संस्कार वर्तमान सरकार आज निगम बोध घाटे करिसेंती। से एक दशंधि पाई भारतर प्रधानमंत्री थिले। तांको समय रे देश एक अर्थनैतिक महाशक्ति होइथिला एवं तांको नीति देशर गरीब एवं पछुआ वर्ग को समर्थन जारी रखिथिला। कांग्रेस सांसद राहुल गांधी कहिसेंती आज पर्यंत समस्त पूर्वतन प्रधानमंत्री मर्यादा को सम्मान जणाई सेमानक अंतिम संस्कार अधिकार प्राप्त समाधि स्थल रे करा जायथिला, जहाद्वारा लोक माने बिना कोनोसी असुविधारे शेष दर्शन करिपारिबे। मनमोहन सिंह आमर सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न एवं समाधि स्थलर योग्य। देशर एही महान संतान और तांको गर्व देश प्रति सरकार सम्मान प्रदर्शन करने उचित। रिपोर्ट एटीवी ओडिशा लाइव।